ਮੋਹ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਸਾਰੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦਾ ਸੋ ਅਬਰ ਸਰ ਹੋਵੇ ਦਿੱਲੀ 에어ਪੋਰਟ ਹੋਵੇ ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਸਾਡੇ ਯੂਕੇ ਦੇ ਵੀਜ਼ਾ ਲੱਗਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਵੱਡਾ ਚੈਲੰਜ ਹੈ ਹਵਾਈ ਅੱਡਿਆਂ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੈਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਨੀ ਹੈ ਅਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਕਮਰ ਬਰੋਡਵੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਸਰਵਿਸਸ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਕਮਰ ਅਮਰਜੀਤ ਜੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਚਾਹੂੰਗਾ ਕਿ ਪੂਰੇ ਪੁਆਇੰਟਸ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰੇ सो यूके जहां पर वीजा सक्सेस रेट इस समय ऑलमोस्ट 100 परसेंट चल रहा है जहां पर अक्टूबर नवंबर और जनवरी इनटेक की अप्लीकेशन शुरू हो चुकी हैं प्लस टू स्टूडेंट्स के पास इन इनटेक्स में एक खास ऑप्शन है कि वो दो साल के प्रोग्राम के लिए भी जा सकते हैं और वो वन ईयर के प्रोग्राम के लिए भी जा सकते हैं इसकी पूरी डिटेल्स आप ब्रॉडवे टीम से लेके समझ सकते हैं आज का शो इस टॉपिक पे नहीं है बट ये बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन है आपके लिए नाउ यूके के अंदर एयरपोर्ट के ऊपर बच्चों की वेरिफिकेशन भी हो रही है और बच्चों से डिटेल क्वेश्चनिंग भी हो रही है जब आप अपना बोर्डिंग पास लेते हो मैं तब की बात कर रहा हूँ यूके पहुंचने के बाद की बात नहीं कर रहा जब आप फ्लाइट लेने जाते हो तो मैं तब की बात कर रहा हूँ ये डेली एयरपोर्ट पे भी हो रहा है अमृतसर एयरपोर्ट पे भी हो रहा है तो कुछ चीज़ें आप अपने ध्यान में रख लें अपनी नॉलेज में रख लें अगर आप उनकी तैयारी के साथ जाएंगे तो आपको परेशानी नहीं फेस करनी पड़ेगी सबसे पहली चीज़ आपको अपनी अकोमोडेशन का इंफॉर्मेशन होना चाहिए कि आप कहाँ जाकर रहेंगे और अगर किसी रिलेटिव रिश्तेदार या दोस्त के पास जा रहे हैं तो उनको आप बता सकते हो कि मैं यहाँ से अपने दोस्त के पास जाऊँगा फलाना फलाना दोस्त है जो लेने आएगा उसके बाद उसने मेरी अकोमोडेशन यूनिवर्सिटी के आसपास सॉर्ट आउट करनी है वो मुझे हेल्प आउट करेगा और वहाँ पर मैं अपनी अकोमोडेशन फिक्स कर लूँगा तो अगर यहाँ से आप फिक्स अकोमोडेशन नहीं लेके जा रहे हो और इसके अलावा आपको अपने कोर्स के बारे में कॉलेज के बारे में ये सब बातचीत करनी आनी चाहिए और बहुत स्ट्रांगली अपनी बात रखनी चाहिए बहुत सारे स्टूडेंट्स घबराए हुए जब वहां पर पहुंचते हैं तो उनके साथ ये प्रॉब्लम ज्यादा देखने को आती है जब स्टूडेंट्स उनके क्वेश्चन का एकदम क्लैरिटी से आंसर नहीं दे पाते तब ये प्रॉब्लम उनको आती है तो भाई थोड़ा कॉन्फिडेंस कैरी करके चलो आप ट्रैवल कर रहे हो इंटरनेशनली ट्रैवल कर रहे हो अच्छी जगह पढ़ने जा रहे हो इतना पैसा लगा रहे हो तो वहाँ पर एयरपोर्ट पे जाके एकदम सुन नहीं हो सकते आप उनकी बातों का आंसर आपको देना पड़ सकता है आपको अपने कॉलेज यूनिवर्सिटी कोर्स प्लान्स के बारे में पता होना चाहिए फ्यूचर प्लान्स के बारे में पता होना चाहिए मोस्टली तो जो अच्छे कंसल्टेंट्स हैं उनके बच्चों ने ऑलरेडी यूनिवर्सिटी इंटरव्यूज दिए होते हैं वो इस चीज़ के लिए प्रिपेयर्ड होते हैं लेकिन कई बार बच्चों को ऐसा नहीं उनको पता होता कि एयरपोर्ट पर भी कुछ ऐसा हो सकता है तो वो एकदम शॉक्ड हो जाते हैं जब वहाँ पे पहुँचते हैं तो बेहतर है कि आपने जितने डॉक्यूमेंट अपनी फाइल में लगाए थे वीज़ा लेने के टाइम पे वो सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए और प्लस जिन बातों का मैंने कहा है जवाब वो आपके पास होना चाहिए खासकर अकोमोडेशन को लेके वो ज़्यादा खिंचखिच कर रहे हैं बच्चों के साथ तो इन चीज़ों का अगर आप ध्यान रख के चलेंगे तो आपको किसी तरह की परेशानी यूके ट्रेवलिंग में नहीं आएगी

ਬ੍ਰਾਡਵੇਮ ਗ੍ਰਿਸ਼ਨ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਦੇ ਐਕਸਪਰਟ ਮੌਜੂਦ ਸੀ ਸੋ ਇੱਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਜਾਣਕਾਰੀਆਂ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਸਕਰੀਨ ਤੇ ਟੈਲੀਫੋਨ ਨੰਬਰ ਹੈ 90238 90238 ਇਸ ਟੈਲੀਫੋਨ ਨੰਬਰ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕੋਈ ਵੀ ਪਰਮਪਲੇਖਾ ਉਹਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਫਾਈਲ ਲੌਂਚ ਕਰਨ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ ਨੇੜੇ ਦੇ ਦਫ਼ਤਰ 'ਚ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਐਡਰੈਸ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹੋ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ ਮੇਰੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਪੂਰੀ ਤਸੱਲੀ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਕਰੋ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਗਲਤੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ